Hello everyone, today your topic is English sound of A. Now S O U N D sound. S O U N D sound. O F off. O F off. A sound of A. आज हम क्या सीखेंगे? जो शब्द साउंड ऑफ ए से बनते हैं, लाइक बी ए टी बैट, बी ए टी बैट, ब ए ट बैट, सी ए टी कैट, सी ए टी कैट, क ए ट कैट, क ए ट कैट, एम ए टी मैट, एम ए टी मैट, म ए ट मैट, म ए ट मैट, एफ ए एन फैन, फ ए न फैन, आर ए टी रेड, र ए ट रेड, एस ए टी सेट, स ए ट सेट, बी ए एन बैन, ब ए न बैन, सी ए एन कैन, क ए न कैन, एम ए एन मैन, म ए न मैन, पी ए एन पैन, प ए न पैन, वी ए एन वैन, व ए न वैन, आर ए एन रैन, र ए न रैन. Next, complete the words with sound of A, like C dash T, C A T cat, C A T cat. Next, H dash T, H A T hat, H A T hat. Next, M dash T, M A T mat, M A T mat. Next, F dash T, F A T fat, F A T fat. Next, V dash N, V A N van, V A N van. Next, M dash N, M A N man, M A N man. Next, look at the picture and write their name. हमें यहाँ पे पिक्चर देखनी है और उनके नेम लिखने हैं. लाइक ऑल ऑफ यू, BAT बैट. क्या बना हुआ है ये? BAT बैट. व्हाट इज दिस? दिस इज ए बैट. व्हाट इज दिस ऑल ऑफ यू? दिस इज ए बैट. BAT बैट, BAT बैट. Next, what is this all of you? What is this all of you? This is a cat. This is a cat.
C A T cat. C A T cat. Next, what is this all of you? कौन सी पिक्चर बनी हुई है ये? Rat. Very good. R A T rat. R A T rat. Good. Next picture all of you. What is this? Yes, this is a hat. This is a hat. H A T hat. H A T hat. Next, what is this all of you? Yes, कौन सी पिक्चर बनी हुई है ये? Mat. Very good. M A T mat. M A T mat. Next, what is this all of you? कौन सी पिक्चर बनी हुई है ये? Fan. Very good all of you. F A N fan. F A N fan. Next, what is this all of you? Yes, tell me. This is a tap. T A P tap. T A P tap. Next, match the following. Match the following. आपको यहाँ पर क्या करना है बच्चों? पिक्चर को देखना है और स्पेलिंग से मैच करना है. ओके, पिक्चर देख के मैच करना है आपको. लाइक RAT rat. RAT rat. Rat means चूहा. Rat means चूहा. आप इसको क्या करोगे? इससे मैच करोगे. ओके. नेक्स्ट, HAT hat. HAT hat. Hat means टोपी. Hat means टोपी. मैच करेंगे इसको. किससे मैच करेंगे? हैट से. नेक्स्ट, MAT मैट. MAT मैट. मैट मीन्स चटाई. मैट मीन्स चटाई. इसको से मैच करेंगे. नेक्स्ट, BAT बैट. BAT बैट. बैट मीन्स बल्ला. बैट मीन्स बल्ला. इसको क्या करेंगे? हम मैच करेंगे. नेक्स्ट, FAN फैन. FAN फैन. फैन मीन्स पंखा. फैन मीन्स पंखा. इसको क्या करेंगे? हम मैच करेंगे. नेक्स्ट ऑल ऑफ यू, TAP टैप. TAP टैप. टैप मीन्स नल. टैप मीन्स नल. इसको क्या करेंगे? हम मैच करेंगे. यूज द अल्फाबेट AP to fulfill these words. हमें यहाँ पर फिल करना है. एक पिक्चर बनी हुई है. आपको देखो ये पिक्चर देखो पहले. इसमें क्या लिखा है? AP. क्या लिखा है बच्चों? AP. आपको इस AP को इस डैश में फिल करना है. कहाँ फिल करना है? इस डैश में फिल करना है. लाइक RAP रैप. RAP रैप. TAP टैप. TAP टैप. MAP मैप. MAP मैप. CAP
कैप, C A P कैप, Z A P गैप, Z A P गैप, अगेन R A P रैप, T A P टैप, M A P मैप, C A P कैप, G A P गैप। इसी प्रकार आपको बच्चों प्रैक्टिस करनी है और ये आपका होमवर्क है।